दोस्तों, अगर आप भी लाइव प्रोग्राम का काम करते हैं लेकिन आपके पास कोई अच्छे से एक्टिव मीटर नहीं है तो उन सभी भाइयों के लिए मैं लेकर आया हूँ स्टूडियो मास्टर का क्लियो 56M, जिसमें 15 इंच का स्पीकर लगा हुआ है, 1000 वाट RMS पावर है, जिसमें क्लास D का एम्पलीफायर लगा हुआ है। इस वीडियो में दोस्तों आप लोगों को मैं इनका साउंड टेस्टिंग भी सुनाने वाला हूँ, साथ ही साथ इसका क्या प्राइस पड़ने वाला है हमारे शोरूम में, सभी चीज़ दोस्तों मैं वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो इनके जो फीचर्स हैं दोस्तों आप लोगों को मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा। इनके मॉडल नंबर आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो भाई लाइव प्रोग्राम का काम करते हैं इनके फीचर्स को बहुत आसानी से समझ सकते हैं, बहुत आसानी से इनको ऑपरेट कर सकते हैं, चला सकते हैं। बहुत अच्छा फीचर्स दिया गया है। और ये जो प्रोडक्ट को खरीदने के लिए आप हमारे शोरूम आ सकते हैं, रतेरियर साउंड एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, सुभाष चौक, रायगढ़, छत्तीसगढ़, जो कि बड़े भैया जी डीलर हैं आहूजा एंड स्टूडियो मास्टर का। यहाँ से आप डीजे साउंड से संबंधित दोस्तों कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। और यहाँ पर DSP प्रीसेट का पूरा फीचर्स दिया गया है। बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है दोस्तों। आगे वीडियो में इनका मैं साउंड टेस्टिंग भी आप लोगों को सुनाने वाला हूँ। और ये सेम प्रोफेशनल का प्रोडक्ट बहुत ही ज़बरदस्त होता है दोस्तों। उनके एम्पलीफायर, उनके स्पीकर, उनके एक्टिव मॉनिटर बहुत ही अच्छे होते हैं। तो लाइव प्रोग्राम वालों के लिए ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट यहाँ पर होने वाला है। साइड में यहाँ पर बॉडी में हैंडल दिया गया है और ऑन ऑफ करने का स्विच, पावर केबल को यहाँ पर आप लगा सकते हैं। पेंट बॉडी में है दोस्तों, सभी जगह यहाँ पर एलंकी का काम हुआ है। इसे आप स्टैंड पर भी लगा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इनका साउंड टेस्टिंग। हसीनों का दीवाना